अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपके लिए एक नुस्खा लेकर आया हूँ इस मौसम के हवाले से, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा है और हर दूसरा बंदा नज़ला ज़ुकाम और खांसी वायरल है। तो इसके लिए मैं एक नुस्खा आपको बताता हूँ, और इस नुस्खे से एलर्जी, छींकें आना, नज़ला ज़ुकाम और खांसी, रेशा, बलगम, ये जो मसाइल हैं फेफड़ों के, इन सब पे ये काम करता है। अगर आप बना लें तो बहुत ही आसान नुस्खा है और बहुत फ़ायदेमंद है। तो नंबर एक ये चीज़ें मैं आपको बताने लगा हूँ। नंबर एक, अस्ते खदूस। अस्ते खदूस एक फूल है जिसको लेवेंडर भी कहते हैं, और एलर्जी का आपको पता है इलाज है। लोग इसका कहवा बना के भी लेते हैं, आधे एक सर के दर्द, नज़ला के लिए, और जिनके बाल जल्दी से सफ़ेद हो रहे हों तो उसको रोकने के लिए अस्ते खदूस का कहवा भी पिया जाता है। मगर जो नुस्खा मैं आज आपको बताने लगा हूँ, ये आपने अस्ते खदूस 1 तोला, मग्गा या फिलफिल दरास, लंबी मिर्च होती है काली, 1 तोला, और 1 तोला आपने दालचीनी, 1 तोला आपने सुंड, 1 तोला शक्कर तेगाल, और 3 ग्राम इसमें कुश्ता या ब्रक्सिया। ये आप इसको अगर कूट लें और तकरीबन आधा किलो शहद में मिक्स कर लें, या आप शहद 1 चम्मच लेके उसमें थोड़ा सा हाथ से इसको डाल के मिला के अगर चाट लें तो इंशाल्लाह ये तमाम तकालीफ के लिए बेहतरीन है। ख़ास करके मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी, जिन लोगों की खांसी ख़त्म नहीं हो रही एलर्जी की वजह से, या जिन लोगों को फेफड़ों के मसाइल हैं, सांस का चढ़ना, एलर्जी होना, आधे सर में दर्द होना, ये सब पे ये काम करते हैं जी। तो इसमें यह है कि कोशिश करें कि खट्टी चीज़ें और ठंडे पानी से इज्तनाब करें, और कुछ दिनों में आपको इंशाल्लाह ये बेहतरीन रिज़ल्ट देगा। अल्लाह आपको शफा दे। अस्सलाम वालेकुम।